वेलकम टू स्टिचिंग साइड। आज हम सीखेंगे ब्लाउज के बैक पार्ट की डिजाइन। इसके लिए मेजरमेंट आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ब्लाउज को यहाँ पे मैंने सीधा रखा है और उसके ऊपर मैंने अस्तर सेट किया है। मैंने यहाँ पे बकरम काटा है। बकरम को मैंने ब्लाउज के नीचे रखा है, जो हमारा ब्लाउज का कपड़ा है उसके नीचे मैंने रख दिया है इस तरह से, और मैंने सुई लगा के यहाँ पे फिट कर दिया है ताकि हमें सिलाई लगाने में दिक्कत ना हो, हमारा बकरम न जाए। यहाँ पे मैंने नीक को जो काटा है वहां पे मैं पेन से मार्क कर दूंगी इस तरह से। यहाँ पे हमें सिलाई लगानी है। आधा इंच मार्जिन छोड़ के मैं इस तरह से मार्क कर दूंगी। पहले नीचे के पार्ट के मैं यहाँ पे सिलाई लगाऊंगी। बाद में मैं यहाँ पे कमर पे भी सिलाई लगा दूंगी अस्तर और ब्लाउज का कपड़ा ज्वाइन करके। अब यहाँ पे बीच के जो कपड़ा है वो मैं काट दूंगी। ऊपर की तरफ भी मैं सिलाई लगा दूंगी। और वहां पे भी मैं काट दूंगी। अब यहाँ पे मैं छोटे छोटे कट्स लगा दूंगी। सभी जगह पे हमें कट्स लगाने हैं छोटे छोटे, ताकि हमें सिलाई लगाने में दिक्कत ना हो और हमारा फिनिशिंग भी अच्छा हो जाए। तो देखिए मैंने इस तरह सभी तरफ कट्स लगा दिए छोटे छोटे। ऊपर में भी यहाँ पे मैंने जहाँ पे सिलाई लगा दी है वहां पे भी मैं कट्स लगा दूंगी। जो एक्स्ट्रा हमारा बकरम है वो भी मैं काट दूंगी गले के हिसाब से। और यहाँ पे मिडल में मैं एक मार्क लगा दूंगी हमारे ब्लाउज के मिडल में से, और इसको मैं काट दूंगी क्योंकि हमारा बैक में हुक वाला ब्लाउज है इसलिए। अब यहाँ पे पलटा के इस तरह से मैं करूंगी। देखिए हमारा नेक की डिजाइन तैयार हो गई है इस तरह से। अब यहाँ पे मैं सिलाई लगा दूंगी। अस्तर हमारा नीचे चला गया है और इस तरह से मैं आधा इंच मार्जिन छोड़ के इस तरह से सिलाई लगा रही हूँ। और नीचे की तरफ भी मैं सिलाई लगा दूंगी। दूसरी पार्ट को भी मैं इस तरह से पलटा के सिलाई लगा दूंगी। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप नए नए वीडियो इस तरह से देख सके। दूसरी तरफ भी मैंने सिलाई लगा दी है इस तरह से। और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो मैं काट दूंगी। मैं ब्लाउज का कपड़ा जो एक्स्ट्रा है वो मैंने काट दिया है। देखिए इस तरह से मेरे दोनों लेयर हो गए हैं तैयार।
अब मैंने एक सीधी पट्टी काटी है 1.5 इंच की और एक तरफ से मैं फोल्ड करके सिलाई लगा दूंगी। अब दाहिना पार्ट हमें लेना है और इस तरह से ब्लाउज को सीधा रख के हमें पट्टी लगानी है। हमें ध्यान रखना है कि दाहिना भाग आना चाहिए ब्लाउज का और इस तरह से हमें पट्टी लगानी है। मैंने यहाँ पे अस्तर की पट्टी काटी है। इस तरह से मैंने अस्तर के ऊपर भी सिलाई लगा दी है। अब इसको मैं फोल्ड करके ब्लाउज के ऊपर सिलाई लगा रही हूँ। अब बाईं पार्ट पे भी मैं इस तरह से पट्टी काटूंगी, लेकिन यहाँ पे मैं ब्लाउज और अस्तर दोनों का पार्ट काटूंगी और यहाँ पे सीधा रख के मैंने सिलाई लगाई है। यहाँ पे इस तरह से मैं सिलाई लगा रही हूँ फोल्ड करके। अब इसको मैं बाहर की तरफ फोल्ड कर रही हूँ और इस तरह से सिलाई लगा रही हूँ। इस पट्टी को हमें बाहर की तरफ फोल्ड करना है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना मत भूलिएगा। तो देखिए इस तरह से हमारे दोनों लेयर तैयार हो गए हैं। अभी ब्लाउज तैयार होने के बाद में ये बटन लगाऊंगी। ये सो बटन है। मैं इस तरह से सुई से ये सो बटन लगा दूंगी। तो देखिए इस तरह से मेरे बैक पार्ट का गला पैटर्न तैयार हो गया है।